अरे बेटा, रोज रोज ये मोबाइल से तुम बोर नहीं हो जाते हो? आप रोज रोज माला से बोर नहीं हो जाते? आई डोंट नो दादाजी, मतलब मैं हर चीज से जल्दी बोर हो जाता हूँ। आई थिंक माई लाइफ इज नॉट ऑन द राइट ट्यून। मैं हर बार कुछ नया करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन और पापा ना कब उठ गए सर आप? हाँ। सुन, तेरे जॉब के लिए मुकेश भाई से बात कर लिए, आज इंटरव्यू दे के आना। अरे डैड ने कितनी बार कहा मुझे नहीं देना इस सब इंटरव्यू, मुझे नहीं करनी जॉब। आप समझते क्यों नहीं यार? हेलो हेलो, फोन कर दिया। शांत हो जा बेटा। पता नहीं सब लोग मेरे ही पीछे क्यों पड़े। काम डाउन बेटा, काम डाउन। ले ये माला जप, मैं मंदिर जाके आता हूँ। यू विल फील बेटर। हाय। Why are you so upset? What happened? कुछ नहीं। Tell me. कुछ नहीं रे। Tell me what happened. कुछ नहीं यार, वो Fine, forget it. Anyway, you know what happened at office today? अच्छा Actually- सुन ना, थोड़ी देर के बाद बात करें। Fine. हर बार का यही है ना तुम्हारा? अरे क्या हर बार का यही है? तू कभी समझती नहीं है। Of course, मैं ही नहीं समझती हूँ, right? Don't call me again and don't talk to me, okay? Bye. अनिकेत, अब तक बेड पे पड़ा हुआ है। ये नहीं कि सुबह जल्दी उठ के कुछ काम कर ले। माँ अभी तुम शुरू मत हो जाओ यार। हाँ, बस हर बार मुझे चुप करा ले तू। तेरे डैड इतनी मेहनत करते, पर ये नहीं कि कुछ काम कर ले तू। बस पड़े पड़े खा पी के लाड साहब को ऐश करनी है बस। ठीक है, तुम्हें नहीं पसंद ना कि मैं घर पे बैठा हूँ, तो मैं जा रहा हूँ। बस जब भी कुछ बोलो अवॉइड करना शुरू कर देता है। अरे इतना बड़ा हो गया, कभी तो अपनी जिम्मेदारी का ख्याल कर। सपनों की दुनिया से बाहर निकल अनिकेत। और अबे तू क्या कब से खिलौने से खेले जा रहा है? मैं तुझसे बात कर रहा हूँ। अरे तू इतना फ्रस्ट्रेट क्यों हो रहा है? ये फिजिट स्पिनर घुमा, मजा आएगा। अरे तू पागल है क्या? पक्का मत यार। अरे इससे एंजाइटी चली जाएगी तेरी और कंसंट्रेशन बढ़ेगा। ट्राई तो कर, यू विल फील बेटर। सुन, तेरे जॉब के लिए मुकेश भाई से बात कर लिए, आज इंटरव्यू दे के हर आना। बार का यही है ना तुम्हारा? Don't call me again and don't talk to me, okay? पड़े पड़े खा पी के लाड साहब को ऐश करनी है बस।